चेतावनी, इस प्रस्तुति में उच्च बांस है। आवाज की तीव्रता आपके कानों पर भारी असर डाल सकती है। कृपया सावधान रहें। आप चेतावनी को नजरअंदाज कर सकते हैं, लेकिन इसके परिणाम भयानक हो सकते हैं। धन्यवाद। Checking. Extended high frequencies. अश्विनी येन सबको नमस्कार। मैं बोलता नहीं करके दिखाता हूँ। DL Remix.